नंबर 1। दोस्तों आपको पता होगा कि चीता ही एक ऐसा जानवर है जो सभी जंगली जानवरों में सबसे तेज दौड़ सकता है। पर क्या आपको पता है ये सिर्फ 30 सेकंड में 0 से 120 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार पकड़ सकता है। फैक्ट नंबर 2। राजहंस पक्षी केवल तभी कुछ खा सकते हैं जब उनका सर उल्टा रहता है। लेकिन फैक्ट नंबर 3 को देखने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करते हो तो आपको थोड़ी देर के अंदर एक खतरनाक गुड न्यूज मिल सकती है। तो रिस्क मत लो भाई, एक क्लिक ही तो करना है, कर दो यार। शायद ही आपको पता होगा कि सुअर के लिए सीधे आसमान में देखना शारीरिक रूप से असंभव है,